सर्दी, जुकाम, नजला, वायरल इन्फेक्शन, खांसी, पहले जो महामारी रही उसके प्रॉब्लम, इम्यूनिटी खत्म हो जाना, हड्डी में बुखार होना, ये कुछ चीजें हैं। पुदीना का फूल है जिसे पिपरमेंट कहते हैं, ये अजवाइन का फूल है जिसको सख्त अजवाइन बोलते हैं, ये भीमसेनी कापूर है, ये लौंग का तेल है। ये 3 चीजें एक ही वजन में लीजिए, जैसे ये 10 ग्राम लेते हैं, ये 10 ग्राम लीजिए, ये 10 ग्राम लीजिए, ये 5 ग्राम लीजिए, ये आधा लीजिए, इन सबको मिला लीजिए। ये मिलने के बाद में ये रोगन हयात बन जाएगा। आप इसको लीजिए, इसको नाक, कान, गले पे लगाएं तो आपको ऐसा लगेगा मुझे सुकून महसूस हो रहा। इसके 1-2 बूंद आप गर्म पानी में डाल के भाप भी ले सकते हैं। इसका 1 बूंद आप जबान पे रख के चूसें। खांसी, सर्दी, जुकाम, नजला, कफ का जमा हुआ अल्लाह चाहेगा तो सभी चीजें में आराम पड़ेगी। मैं हूँ आपका दोस्त शेख सादिक हकीम। कोई भी खिदमत हो आप मुझे कहिए, मैं हमेशा हाजिर हूँ।